श्री राधा कृष्णाय नमो नमः। सर्वप्रथम मैं भगवान श्री राधा गोविंद के श्री चरण कमलों की वंदना करता हूँ। आप सभी भक्त जनों को भी सादर नमस्कार करता हूँ। जगत गुरु श्री शंकराचार्य जी द्वारा रचित भक्ति और ज्ञान तत्व से परिपूर्ण अति दुर्लभ दिव्य काव्य रचना श्री भज गोविंदम एक अति ही दिव्य वाणी है, जिसे हृदय में धारण कर मनुष्य भगवान श्री गोविंद के श्री चरणों तक पहुँच सकता है। आज मैं आप सभी के साथ इस काव्य रचना श्री भज गोविंदम के संस्कृत के श्लोकों के भावार्थ और अर्थ को साझा करने वाला हूँ। आज शंकराचार्य जी ने कठिन शब्दजाल और युक्ति तर्क की कठिन पगडंडियों को तो मापा ही, अपने हृदय से निकली मधुर पैस्विनी से संतप्त समान जिज्ञासु को शाश्वत शांति का मार्ग भी सुझाया। आचार्य ने अपने भाष्यों में जिन सूत्रों का विस्तार किया, उन्हें ही सरल सुगम एवं सुमधुर गीत के रूप में करुणा और श्रद्धा पूर्वक गाया भी। कहीं वे देवी देवताओं की स्तुतियां हैं, तो कहीं शास्त्रों के रहस्यों का खुलासा करते छोटे छोटे स्त्रोत, तो कहीं मानव मन के अंधेरे को झकझोरते उद्बोधन। भज गोविंदम एक ऐसा ज्ञान भक्ति में अनुपम स्रोत है, जो जीवन के कड़वे सच से पर्दा उठाता हुआ परम सत्य के मूर्त और अमूर्त रूप स्वरूप का खुली आंखों से दर्शन कराता है। भज गोविंदम के श्लोकों की व्याख्या इस प्रकार से है। दिन और रात, सायकाल और प्रातःकाल, शिशिर और वसंत बारंबार आते हैं। इसी प्रकार काल की लीला होती रहती है और आयु बीत जाती है, किंतु आशा रूपी वायु छोड़ती ही नहीं। अतः हे मूढ़, निरंतर गोविंद को ही भज। दिन में आगे अग्नि और पीछे सूर्य से शरीर तपाते हैं। रात्रि के समय जांघों में ठोड़ी दबाए पड़े रहते हैं। हाथों में ही भिक्षा मांग लाते हैं। वृक्ष के तले ही पड़े रहते हैं। फिर भी आशा का जाल जकड़े ही रहता है और बल्कि और जकड़ता है। अतः हे मूढ़, निरंतर गोविंद को ही भज। अरे, जब तक तू धन कमाने में लगा हुआ है, तब तक तेरा परिवार तुझसे प्रेम करता है। जब जराग्रस्त होगा, अर्थात तेरा शरीर जर्जर हो जाएगा, तब घर में कोई बात भी ना पूछेगा। अतः हे मूढ़, निरंतर गोविंद को ही भज। जटाजूट धारी होकर, मुंडित होकर, लुंचित केश होकर, काशंबर धारी होकर, ऐसे नाना प्रकार के वेश धारण करके यह मनुष्य इस संसार को देखता हुआ भी नहीं देखता और पेट के लिए ही नाना प्रकार से शोक करता है। अतः हे मूढ़, निरंतर गोविंद को ही भज। जिसने भगवत गीता को कुछ भी पढ़ा है, गंगा जल की जिसने एक बूंद भी पी है, एक बार भी जिसने भगवान श्री कृष्ण का अर्चन किया है, उसकी भला यमराज कैसे चर्चा कर सकता है। अतः हे मूढ़, निरंतर गोविंद को ही भज। अंग गल गए, अर्थात शिथिल हो गए, सिर के बाल पक गए, मुख में दांत नहीं रहे, शरीर अत्यंत बूढ़ा हो गया, लाठी लेकर चलने लगा, अर्थात शरीर मन सभी ने तेरा साथ छोड़ दिया, फिर भी आशा पिंड नहीं छोड़ती। अरे मूढ़, निरंतर गोविंद को ही भज। बालक था तो खेल कूद में आसक्त रहा, तरुण था तो स्त्री में आसक्त रहा और वृद्ध होने पर नाना प्रकार की चिंताओं में मग्न रहने लगा, पर ब्रह्म में तो कोई संलग्न नहीं होता। इस प्रकार जहाँ सुख का स्रोत है, उस ओर ध्यान ही नहीं दिया। अरे मूढ़, तू सदा गोविंद का ही भजन कर। इस संसार में बारंबार जन्म और बारंबार मरण तथा बारंबार माता के गर्भ में मुझे रहना पड़ता है। अतः हे मुरारे, मैं आपकी शरण हूँ। इस दुस्तर और अपार संसार से कृपा करके मुझे मुक्त कीजिए। इस प्रकार प्रार्थना करता रहा और बाद में उसे भूल गया। अरे मूढ़, तू सदा गोविंद का ही भजन कर। रात्रि, दिन, पक्ष, मास, अयन और वर्ष कितनी ही बार आए और गए, तो भी लोग ईर्ष्या और आशा को नहीं छोड़ते। अतः अरे मूढ़, तू सदा गोविंद का ही भजन कर। अवस्था ढलने पर काम विकार कैसा, जल सूखने पर जलाशय क्या, धन नष्ट होने पर परिवार क्या, इस प्रकार तत्व ज्ञान होने पर संसार ही कहाँ रह जाता है। अतः हे मूढ़, सदा गोविंद को ही भज।
स्तनों और नाभि निवेश में माया और मोह का झूठा आवेश है। यहाँ दिखने वाले सौंदर्य असल में मांस और मेद का विकार है। ऐसा बार बार मन में विचार कर। हे मूढ़, सदा गोविंद का भजन कर। स्वप्नवत मिथ्या संसार की आस्था छोड़कर तू कौन है, मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, मेरी माता कौन है और पिता कौन है, इस प्रकार समूचे विश्व को असार समझकर स्वप्न की तरह इसका त्याग कर दे। हे मूढ़, निरंतर गोविंद का भजन कर। गीता और विष्णु सहस्र नाम का नित्य पाठ करना चाहिए। भगवान विष्णु के स्वरूप का निरंतर ध्यान करना चाहिए। चित्त को संत जनों के संग में लगाना चाहिए और दीन जनों को धन दान करना चाहिए। हे मूढ़, नित्य गोविंद का ही भजन कर। जब तक आत्मा शरीर में रहता है तब तक घर में लोग कुशल क्षेम पूछते हैं। प्राण निकलने पर शरीर का पतन हुआ कि फिर अपनी स्त्री भी उससे भय मानती है। अतः हे मूढ़, नित्य गोविंद को ही भज। पहले तो सुख से स्त्री संभोग किया जाता है, किंतु पीछे शरीर में रोग घर लेते हैं। यद्यपि संसार में मरना अवश्य है, फिर भी लोग पापाचरण को नहीं छोड़ते। अतः हे मूढ़, सदा गोविंद का भजन कर। गली में पड़े चिथड़ों की कंथा बना ली, पुण्य पुण्य से निराला मार्ग अवलंबन कर लिया। न मैं हूँ, न तू और न यह संसार है, ऐसा भी जान लिया, फिर भी किस लिए शोक किया जाता है। अतः हे मूढ़, सदा गोविंद का भजन कर। चाहे गंगा सागर को जाए, चाहे नाना व्रतोपवासों का पालन अथवा दान करे, फिर भी बिना ज्ञान के इन सब से 100 जन्म में भी मुक्ति नहीं हो सकती। अतः हे मूढ़, सर्वदा गोविंद का भजन कर। हे मूढ़, धन संचय की लालसा को छोड़, सुबुद्धि धारण कर, मन में तृष्णाहीन हो और अपने प्रारब्ध अनुसार तुझे जो कुछ वित्त मिल जाए उसी से चित्त को प्रसन्न रख। हे मूढ़मते, निरंतर गोविंद को भज। अर्थ को नित्य अनर्थ रूप जान, उसमें सुख का लेश भी नहीं है। अरे, सदैव यही देखने में आया है, इसलिए यह नीति है कि धनवान को तो अपने पुत्र से भी भय रहता है, इसलिए सदा गोविंद को भज। कौन तेरी स्त्री है, कौन तेरा पुत्र है? अरे, यह संसार बड़ा विचित्र है, क्योंकि इनमें से कोई तेरा नहीं है, लेकिन लगता है अपना सा। भाई, इसी तत्व का निरंतर विचार कर कि तू कौन है, किसका है और कहाँ से आया है। अतः निरंतर गोविंद को भज। धन जन और यौवन का गर्व मत कर, काल पलक मारते ही इन सबको हर लेता है, नष्ट कर देता है। इस संपूर्ण माया में प्रपंच को छोड़कर ब्रह्म पद को जानकर उसी में प्रवेश कर और हे मूढ़, सदा गोविंद को भज। काम क्रोध लोभ और मोह को त्याग कर अपने लिए विचार कर कि मैं कौन हूँ। जो मूढ़ आत्मज्ञान से रहित है वे नरक में पड़े हुए संतप्त होते रहते हैं। अतः सदा गोविंद को भज। देव मंदिर अथवा वृक्षतल का निवास, पृथ्वी की ही शैया, मृग चर्म का वस्त्र और सब प्रकार के परिग्रह और भोगों का त्याग, ऐसा वैराग्य किसको सुख नहीं पहुँचाता। अतः हे मूढ़, सदा गोविंद को भज। यदि तू शीघ्र विष्णु तत्व की प्राप्ति का अभिलाषी है तो शत्रु मित्र पुत्र और बंधुओं से मेल अथवा विषयों का प्रयत्न मत कर तथा निरंतर गोविंद को ही भज। तुझ में, मुझ में और अन्न में, सब में एक वासुदेव ही है, इसलिए कोप करना व्यर्थ है। सबको सहन करने वाला हो, आत्मा को ही सब में देख, भेद रूपी अज्ञान को सर्वत्र त्याग दे और हे मूढ़, सदा सर्वदा गोविंद को ही भज। प्राणायाम, प्रत्याहार और नित्य नित्य वस्तु का विवेक पूर्वक विचार कर, क्योंकि यही महान निश्चय है। इसलिए हे मूढ़, सदा गोविंद को ही भज। कमल पत्र पर पड़ी हुई बूंद जैसे स्थिर नहीं होती है, वैसा ही अति चंचल यह जीवन है, इसे भली भांति समझ ले। व्याधि और अभिमान से ग्रस्त हुआ यह संसार अति शोक से ग्रस्त है। अतः तू सदा गोविंद का ही भजन कर। रे पागल जीव, तू 18 जगह की चिंता क्यों कर रहा है? क्या तेरा कोई शासक नहीं है जो तेरे दोनों हाथ खूब कस के बांधकर तुम्हें जन्म मरणादि विकारों से रहित आत्म तत्व का बोध करा दे?
अतः हे मूढ़, सदा गोविंद का ही भजन कर। गुरुदेव के चरण कमलों का अनन्य भक्त होकर संसार से शीघ्र ही मुक्त हो जा। इस प्रकार इंद्रियों के सहित मन का संयम करने से तू शीघ्र ही अपने हृदयस्थ देव को देखेगा। अतः निरंतर गोविंद का ही भजन कर। भज गोविंदम, भज गोविंदम, गोविंदम भज मूढ़मते। इस प्रकार से भज गोविंदम के संस्कृत के श्लोकों के भावार्थ की संपन्नता होती है। श्रवण करने के लिए और अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आपको धन्यवाद। त्रुटियों के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। श्री राधा कृष्णाय नमो नमः।